हावरू फीक्स सैमसंग जेटू को कीप रिस्टार्टिंग आफ्टर अपडेट प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सवागरेब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों अगर आपकी जो डिवाइस है आपकी जो सैमसंग की डिवाइस है वह अगर रिस्टार्ट होत दोस्तों कि यहां पर आपको यहां पर एक सॉलीशन रहते हैं लेकिन अपडेट करने के बाद ही प्रॉब्लम शुरू होते तो आपको यहां पर दूसरा सोलीशन करना बहुत ही ज़रू ही है तो क्या solution करना चाहिए आए मैं आपको बता देता हूँ वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके आप बैल आइकून को क्लिक करें अगर आप उनलाइन पे साकाबाना चाहते हैं तो वीडियो में बता देता हूँ तो आपका दोस्तों सेटिंग अप चेक कीजिगा ठीक है आपका सेटिंग चेक कीजिए यहाँ पर दोस्तों आपको बेटरी डिवाइस के अर्में जाना है कि ठीडोट्स में क्लिक करना है और उसके बाद आपको सेलेक करना है अगर यह सेटिंग इने है तो इसको डिसेबल कर दें बेटरी सेवर वगिए दोस्तों अपने लगया हुआ है तो यसको भी डिसेबल कर दें ठीक है उसके बाद चूसरो चेक करके आप देख सकते हैं अगर प्रावलिम हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो जनल अब management पे जाएए इस्ट्रॉल डॉंड कीजिए रिसेट पर क्लिक कीजिए और रिसेट पर क्लिक करके रिशेट सेटिंग पर टेप करके मोबाइल पासवट भरकर कर ढभीक़ करदेजै क्योंकि तो अगर कोई सेटिंग की वज़े से आपको यह पॉपल्म हो रहा है تو तो तो सेटिंग बाइडिफोल्ट हो जाएगा उसके बार को कोई मुबाइल पासवर्ड भर दे और रिसेट कर दीजिए अपने मुबाइल को तो रिसेट दोस्तों एक ऐसा सॉलूइशन ने जिसके मदल से आप इस प्रॉल्लेम को सॉल्व कर सकते ठीक है अगर दोस्तों आप जो है इंस्टेनली रिसेट नहीं करना चाते तो भी दोस्तों आप यहाँ पर क्या कर सकते आप थोरा सा मुबाइल को जो है क्लीन अप करके देखिए ठीक है मुबाइल इस पेस को क्लीन अप कीजिए बहुत सारे एप्स अन्यूस एप्लिकेशन से टो डि देखिए ठीक है स्विच आफ करके रखिए मुबाइल को और उसके बाद ओन करके आप ट्राय कर सकते तो यह सारे सुलिशन आप यहाँ पर कर सकते हैं लेकिन दोस्तों आपने अगर सारे सुलिशन ट्राय किया है फिर भी नहीं हो रहा है तो फिर आप जो है मुबाइल को फ अपने मुबाइल को शो करवा सकते हैं तो अगर दोस्तों अपडेट के बार ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम होते हैं अगर आटमेटिक रिस्टार्ट होते रहते हैं तो आप यह सारे चीज़ फोलो कर सकते हैं ठीक है उमेद करते हैं दोस्तों आपको यह वीडियो पसने होगा थैंक्स वर वाचिंग